अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। छोटे बच्चों को नज़ला, ज़ुकाम, रेशा और बलगम बहुत ज़्यादा हो जाती है। ऐसी सूरत में आपने मेरी इस रेमेडी का इस्तेमाल करवाना है, जिसमें आपने 20 पत्ते तुलसी के लेने हैं और 20 दाने आपने काली मिर्च के ले लेने हैं। गिन कर आपने काली मिर्च के दाने ले लेने हैं जो कि आपके किचन के अंदर मौजूद हैं। अब आपने जो दूसरी चीज़ें लेनी है वो है शहद। 2 चम्मच शहद और 20 अदद बादाम, इसका पाउडर कर लें अच्छे तरीके से और इनको ग्राइंड करके शहद में अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद फ्रिज में रख लो। रोज़ाना बच्चे को आधा आधा चम्मच सुबह शाम दें। जिनके बच्चे लगातार बीमार रहते हैं, खांसी होती है, सांस फूलता है, नज़ला रहता है, बच्चे के गले में बलगम बहुत ज़्यादा गिरती है और जब बच्चे सोते हैं तो उनकी छाती से सीटी की आवाज़ आती है, छाती फूलती है, इसमें ये इस्तेमाल करने से, जो मैंने दवाई बताई है, इसको इस्तेमाल करने से आराम मिलेगा। आपने रोज़ाना इसका इस्तेमाल करना, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये दवाई आपको कभी भी मायूस नहीं करेगी। अपने बच्चे को आप दे सकते हैं। सर्दी गर्मी आपने मेरी इस रेमेडी का इस्तेमाल ज़रूर कराना है। अगर आप एक हफ़्ता इस्तेमाल कर लेते हैं, आपका बहुत अच्छा जो है बच्चा सेहतमंद हो जाएगा, तंदुरुस्त हो जाएगा, तवाना हो जाएगा और आप इसका रिज़ल्ट खुद अपनी आंखों से देखेंगे। ये रेमेडी बहुत मुफीद रही। जिन लोगों ने इस्तेमाल की उनको बहुत फ़ायदा हो गया। आप इस रेमेडी को इस्तेमाल करके अपने तक वीडियो नहीं रखनी, दूसरे लोगों को मेरी वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस रेमेडी का इस्तेमाल करके अपनी परेशानी को दूर कर सकें। अगर आप कोई नुस्खा नहीं बना सकते या असली दवाई आपको नहीं मिल पा रही तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें। इंशाल्लाह ताला आपको घर बैठे ही हम दवाई भी पहुंचा देंगे। अगर आप टिकटॉक पे वॉच कर रहे हैं तो टिकटॉक पे मेरा अकाउंट फॉलो करें बाजी परवीन के नाम से और फेसबुक अकाउंट पे विज़िट करें। बहुत शुक्रिया। ये दवाई बहुत फ़ायदा देने वाली है। अपना फीडबैक लाजमी दिया करें। आपके प्यारे से कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ताला फिर मिलते हैं नई रेमेडी के साथ। टेक केयर।